नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल अल्टीमेट क्लासेज में। बेसिक इलेक्ट्रीशियन के लिए जो इलेक्ट्रॉनिक्स की श्रृंखला हमारी चल रही थी, उस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एम्पलीफायर के बारे में। एम्पलीफायर, जिसको हिंदी में प्रवर्धक भी बोला जाता है, तो एम्पलीफायर से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हो सकते हैं उनके बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के हमारी वीडियो की। सबसे पहले हम बात करते हैं कि प्रवर्धक बोला किसको जाता है। तो प्रवर्धक या फिर एम्पलीफायर की यदि मैं बात करूं तो वो युक्ति जो लो सिग्नल को, या फिर हम बात करें जो वीक सिग्नल होता है, लो या वीक सिग्नल की यदि मैं बात करूं तो लो या वीक सिग्नल को क्या करती है, हाई सिग्नल में या उच्च सिग्नल में क्या करती है, कन्वर्ट करती है। तो परिभाषा की यदि हम बात करें, डेफिनेशन क्या हो सकती है इसकी, कि वे युक्ति जो लो या वीक सिग्नल को हाई सिग्नल में कन्वर्ट कर देती है उसको एम्पलीफायर बोला जाता है। तो अब देखिए कि एम्पलीफायर के अंदर भी आपका बेसिक जो मेन कंपोनेंट होता है वो क्या होता है, ट्रांजिस्टर होता है। तो ट्रांजिस्टर हमने पढ़ा था। तो ट्रांजिस्टर के अंदर क्या होता है कि अकेला यदि मैं बात करूं कि एक अकेला ट्रांजिस्टर क्या किसी सिग्नल को एम्पलीफाई कर सकता है, तो बिल्कुल भी नहीं कर सकता। ट्रांजिस्टर के अंदर कोई ऐसी पावर नहीं होती कि वो किसी सिग्नल को क्या करे, एम्पलीफाई करे। लेकिन क्या होता है कि ट्रांजिस्टर के साथ में जो मैंने आपको कंपोनेंट बताए थे, निष्क्रिय या फिर जिनको हमने पैसिव कंपोनेंट बोला जाता है जिनको, तो ट्रांजिस्टर के साथ में क्या किया जाता है, उन निष्क्रिय अवयवों का यूज करके, और वो कौन कौन से होते हैं, आर, एल और सी मैंने आपको बताए थे कि वे अवयव जो परिपथ में शक्ति की खपत करते हैं उनको पैसिव कंपोनेंट बोला जाता है। तो ट्रांजिस्टर के साथ में क्या किया जाता है, आर, एल, सी, इन तीनों को जोड़ा जाता है और इनको जोड़ करके क्या किया जाता है, एक परिपथ का निर्माण कर देते हैं। तो वो परिपथ क्या करता है, सिग्नल को एम्पलीफाई करने का काम करता है। तो यदि प्रश्न पूछा जाए कि क्या यदि एक ट्रांजिस्टर किसी सिग्नल को अकेला एम्पलीफाई कर सकता है, तो बिल्कुल भी नहीं कर सकता। उसके लिए आपको किसकी आवश्यकता होगी, पैसिव कंपोनेंट या निष्क्रिय कंपोनेंट की भी आवश्यकता होगी। उनको साथ में जोड़ करके एक सर्किट बनाया जाएगा और वो सर्किट क्या कर सकता है, किसी भी सिग्नल को एम्पलीफाई कर सकता है। तो जैसे हमने डायोड में पढ़ा था कि ट्रांजिस्टर जो डायोड होता है उसको बैटरी से जोड़ना, बाइसिंग, तो जो ये कंपोनेंट हम साथ में जोड़ते हैं तो इनकी जो प्रक्रिया होती है उसको भी क्या बोला जाता है, बाइसिंग बोला जाता है। कि किसी ट्रांजिस्टर के साथ आर, एल, सी इन सबको जोड़ करके किसी सर्किट का निर्माण करना क्या कहलाता है, बाइसिंग कहलाता है। तो इतनी चीजें आपको ध्यान रखनी है कि सबसे पहली चीज कि लो सिग्नल को हाई सिग्नल में कन्वर्ट करता है एम्पलीफायर। उसके बाद में अकेला ट्रांजिस्टर एम्पलीफाई नहीं कर सकता, उसके लिए उसके साथ में क्या जुड़े होने चाहिए, प्रतिरोध, इंडक्टर और कैपेसिटर, इन सब चीज़ों का यूज करके हम क्या कर सकते हैं, सिग्नल को एम्पलीफाई कर सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि एक अकेला एम्पलीफायर की यदि मैं बात करूं कि हमने किसी एक ट्रांजिस्टर को ले लिया, उसमें बाइसिंग कर दी, तो क्या वो अकेला इतना ज़्यादा सिग्नल को बढ़ा सकता है कि हमें जो है वो आउटपुट जो है वो जितना हमें प्राप्त होना चाहिए उतना प्राप्त हो? तो ये भी संभव नहीं होता। तो यदि मैं बात करूं तो एक अकेला जो एम्पलीफायर होता है, एक अकेला जो एम्पलीफायर होता है वो सिग्नल को उतना ज़्यादा क्या कर सकता है, एम्पलीफाई नहीं करता, या फिर लो सिग्नल को उतना ज़्यादा नहीं बढ़ाता जितनी हमें आवश्यकता होती है। तो इसके लिए देखो क्या किया जाता है कि मल्टी स्टेज एम्पलीफायर बनाए जाते हैं। मल्टी स्टेज का मतलब क्या होता है कि जैसे सिंपल यदि हम समझे तो ये हमारा कोई फर्स्ट स्टेज हो गई, यहाँ हमने किसी को एम्पलीफायर सिग्नल इनपुट दिया था। अब देखो क्या हुआ कि इस फर्स्ट स्टेज वाले एम्पलीफायर ने क्या किया कि हमारा कुछ सिग्नल को क्या किया, उसने हाई कर दिया। तो जब फर्स्ट स्टेज एम्पलीफायर ने कुछ लो सिग्नल को बढ़ा करके कुछ आउटपुट के रूप में प्रदान किया, तो अब वो आउटपुट हम सीधा प्राप्त नहीं करते। उस आउटपुट को, बढ़े हुए आउटपुट को हम क्या करेंगे, दूसरा जो एम्पलीफायर सर्किट होगा उसके साथ जोड़ देते हैं। तो ये हमारी कोई सेकंड स्टेज हो गई। तो कहने का मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि जब
जो लो सिग्नल होते हैं उनको बहुत ज़्यादा हाई सिग्नल में जब कन्वर्ट करना हो तो वहाँ पर एक अकेला एम्पलीफायर कुछ नहीं काम कर सकता, क्योंकि प्रत्येक एम्पलीफायर की एक रेटेड जो होती है वो एम्पलीफिकेशन की क्षमता होती है। तो वहाँ पर क्या किया जाता है, एक के बाद एक एम्पलीफिकेशन की कई स्टेज बनाई जाती है। जैसे कुछ सिग्नल इसने बढ़ाया, इसने बढ़ा हुआ सिग्नल इसको इनपुट के रूप में दे दिया, तो इसने उस सिग्नल को और ज़्यादा बढ़ा दिया। फिर इस बढ़े हुए सिग्नल को तीसरी कोई स्टेज पे कोई और एम्पलीफायर लगा हुआ है उसको दे दिया, तो उसने उस सिग्नल को और ज़्यादा बढ़ा दिया। तो इस तरीके से तब तक सिग्नल का एम्पलीफिकेशन हम करते हैं जब तक कि हमें जो है हमारी आवश्यकता पूरी नहीं हो जाती या प्राप्त नहीं कर लेते हैं। तो इस प्रकार के जो एम्पलीफायर होते हैं इनको मल्टी स्टेज या फिर प्रश्न कई बार पूछा जाता है कैस्केड एम्पलीफायर बोला जाता है इनको, कैस्केड एम्पलीफायर। तो जहां पर एक के बाद एक एम्पलीफायर की स्टेज का यूज किया जाता है उनको क्या बोला जाता है, कैस्केड एम्पलीफायर। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं, अगला हमारा महत्वपूर्ण पॉइंट क्या है कि मैंने आपको बताया कि हम ट्रांजिस्टर का यूज करते हैं एम्पलीफिकेशन के लिए। तो एम्पलीफिकेशन के लिए ट्रांजिस्टर की यूज करने के लिए मैंने आपको कॉन्फ़िगरेशन बताए थे अलग अलग, कि हम कॉमन इमीटर, कॉमन बेस और कॉमन कलेक्टर, क्योंकि हमारा जो ट्रांजिस्टर होता है उसमें सिर्फ 3 ही टर्मिनल होते हैं, मैंने आपको बताया था। तो परिपथ की आवश्यकता के अनुसार क्या किया जाता है, किसी एक को हम कॉमन कर लेते हैं और बाकी जो कॉमन कर दिया, जैसे मैंने बात करूं मैं यहाँ पर हमने कोई इमीटर को कॉमन कर दिया, तो इमीटर को कॉमन करने से क्या हुआ, कॉमन का मतलब आप समझ रहे होंगे कि इमीटर को हमने इनपुट और आउटपुट दोनों के अंदर क्या किया, कॉमन कर दिया। तो अब देखो क्या हुआ कि जो हमारी युक्ति जिसमें 3 टर्मिनल थे, तो किसी एक को कॉमन करने से हमें क्या हुआ, उस युक्ति के 4 टर्मिनल प्राप्त हो गए। तो जिससे क्या होता है कि हमारी जितनी भी युक्तियां होती है उनमें 2 इनपुट और 2 आउटपुट के टर्मिनलों की हमें आवश्यकता होती है। तो उस आवश्यकता को किस प्रकार पूरा किया जाता है, किसी एक टर्मिनल को कॉमन करके। तो जब हमने ट्रांजिस्टर को पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन का यूज ही हमेशा एम्पलीफायर के लिए किया जाता है। अब देखो क्या होता है कि कॉमन इमीटर जो कॉन्फ़िगरेशन होता है उसकी जो गेन करंट होती है, आउटपुट और इनपुट करंट का अनुपात, गेन करंट की यदि हम बात करें वो, गेन वोल्टेज की यदि हम बात करें तो वो भी काफ़ी अच्छी होती है, और गेन पावर की यदि हम बात करें तो वो भी अच्छी होती है। तो इस तरीके से क्या होता है कि यदि हम बात करें एम्पलीफायर के विषय में, तो एम्पलीफायर में देखो क्या होता है, सबसे पहले आपको ये समझना होगा कि जो एम्पलीफायर करता क्या है। देखो कि जो जब हम बेस धारा में कुछ परिवर्तन करते हैं, ठीक है, तो आपको पता है कि हमेशा ट्रांजिस्टर का इमीटर बेस जंक्शन किस में जोड़ा जाता है, फॉरवर्ड वाइस में, और कलेक्टर और बेस जंक्शन जो है हमेशा रिवर्स वाइस में जोड़ा जाता है। तो वही चीज एम्पलीफायर में होती है। तो एम्पलीफायर का क्या फंडा होता है कि जो लो इनपुट रेजिस्टेंस होता है, मतलब जो इनपुट जहां हम दे रहे हैं वहां का रेजिस्टेंस थोड़ा कम होता है, और जो सर्किट जहां पर हम आउटपुट प्राप्त करते हैं वहां का जो प्रतिरोध होता है वो उच्च रखा जाता है। तो वो क्या करता है कि निम्न प्रतिरोध सर्किट से उच्च प्रतिरोध सर्किट को क्या करता है, सिग्नल को स्थानांतरित करता है। लो रेजिस्टेंस सर्किट से जो सिग्नल का स्थानांतरण होता है वो किधर होता है, हाई रेजिस्टेंस सर्किट की ओर होता है। तो जिससे क्या होता है कि जो हमारा सिग्नल होता है वो एम्पलीफाई हो जाता है। तो इसीलिए क्या होता है कि ट्रांजिस्टर को, एम्पलीफायर को क्या बोला जाता है, ट्रांसफर टू रेजिस्टेंस भी बोला जाता है, ट्रांसफर टू रेजिस्टेंस। दोबारा समझिए क्या कहना चाह रहा हूं मैं, कि आप ये समझिए, देखिए कि हमारा, मान लिया हमने कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन का हम यूज कर रहे हैं, तो कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन में हमारा जो इमीटर है वो आउटपुट और इनपुट दोनों में कॉमन होगा,
तो हमारा इनपुट सिग्नल देखो हम कहाँ देंगे, इन दो टर्मिनलों के बीच में। इनपुट सिग्नल हमारा इमीटर और बेस के बीच में होगा, तो इनका रेजिस्टेंस आपको पता है कम होता है। तो जब एम्पलीफायर का यूज हम करेंगे तो एम्पलीफायर की तरह यूज करने के लिए उसका इनपुट रेजिस्टेंस कम रखना चाहिए और आउटपुट रेजिस्टेंस जो है वो अधिक होना चाहिए, तभी वो क्या करता है, सिग्नल को बढ़िया तरीके से एम्पलीफाई करता है। तो इसी तरह क्या होता है, इसीलिए इसको बोला जाता है ट्रांसफर टू रेजिस्टेंस, मतलब सिग्नल को यहां से ट्रांसफर करके हाई रेजिस्टेंस पे वो क्या कर रहा है, उसको एम्पलीफाई कर रहा है। तो आपको ध्यान रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण, कि हमेशा एम्पलीफायर की तरह काम करने के लिए हमेशा किस कॉन्फ़िगरेशन का हम यूज करेंगे, कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन का। क्यों करते हैं, क्योंकि कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन की गेन करंट, गेन पावर और गेन वोल्टेज सभी क्या होती है, जो एम्पलीफायर के लिए आदर्श स्थिति होती है उसके अनुकूल होती है। इसके बाद में बात करते हैं, जो मैंने बात की थी मल्टी स्टेज एम्पलीफायर की, ये आप ध्यान रखना, महत्वपूर्ण प्रश्न हो सकता है कि मल्टी स्टेज एम्पलीफायर में आपको हमेशा ध्यान रखना है कि हमेशा मल्टी स्टेज एम्पलीफायर में कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन का यूज किया जाता है। ये आप ध्यान रखिएगा हमेशा कि सामान्य एम्पलीफायर में तो हमेशा कॉमन इमीटर का यूज करेंगे हम, लेकिन जहां पर हमें मल्टी स्टेज एम्पलीफायर बनाना हो, मल्टी स्टेज एम्पलीफायर बनाने के लिए हमेशा किसका यूज किया जाता है, कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन का यूज किया जाता है। प्रश्न कई बार रिपीट हुआ ये कि मल्टी स्टेज एम्पलीफायर में किस प्रकार के कॉन्फ़िगरेशन का यूज होता है। तो मल्टी स्टेज एम्पलीफायर के अंदर दोस्तों ध्यान रखना, कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन का यूज होता है, ना कि कॉमन इमीटर का। और कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन का यूज, कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन का यूज हम नहीं करते हैं एम्पलीफायर करने के लिए या कि सिग्नल को बढ़ाने के लिए, क्योंकि कॉमन बेस की जो इनपुट और आउटपुट रेजिस्टेंस है वो उसके अनुकूल नहीं होता। तो ये कुछ एक बेसिक चीजें थी जो आपको एम्पलीफायर को पढ़ने से पहले ध्यान रखनी है। अब हम बात करते हैं एम्पलीफायर के वर्गीकरण जो होता है, क्लासिफिकेशन ऑफ एम्पलीफायर, उसके विषय में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वर्गीकरण में जो मैंने आपको बताए थे कॉन्फ़िगरेशन। तो कॉन्फ़िगरेशन में मैंने आपको बताया था कि जो कॉन्फ़िगरेशन के आधार पर, और कॉन्फ़िगरेशन होता क्या है कि जब हम जो ट्रांजिस्टर होता है उसके 3 टर्मिनल में से किसी एक टर्मिनल को कॉमन रख के 2 इनपुट और 2 आउटपुट के टर्मिनल बना लेते हैं, तो वो क्या था, कॉन्फ़िगरेशन था। तो बात करते हैं हम अभी एम्पलीफायर के वर्गीकरण के विषय में। तो कॉन्फ़िगरेशन के आधार पर जो आपके एम्पलीफायर होते हैं उनको 3 भागों में बांटा जाता है। सबसे पहले हम कॉन्फ़िगरेशन के आधार पर बात कर रहे हैं, तो वो 3 भाग कौन कौन से हो गए। पहला हो गया आपका कॉमन इमीटर, दूसरा हो गया आपका कॉमन बेस सीबी, और तीसरा हो गया आपका कॉमन कलेक्टर सीसी। ठीक है, कॉमन इमीटर, कॉमन बेस और कॉमन कलेक्टर। कॉमन इमीटर में क्या होगा, इमीटर भाग को हम कॉमन रखेंगे, कॉमन बेस में हम बेस भाग को कॉमन रखेंगे, और कॉमन कलेक्टर में क्या होता है, कलेक्टर भाग को कॉमन रखा जाता है। अब इनमें परीक्षा की दृष्टि से जो जो चीजें पूछी जाती है, अब यहां से मैं जो भी शब्द बोलूंगा हर एक शब्द महत्वपूर्ण होगा, उसको आप मोस्ट इंपोर्टेंट मान के ही चलिएगा। हर शब्द को, हर चीज को आपको नोट करना है और यहीं से प्रश्न पूछा जाएगा, इससे बाहर प्रश्न नहीं पूछा जाएगा एम्पलीफायर में। इनमें गहराई में आपको नहीं जाना है। जो भी मैं इनकी करंट गेन और जो भी चीजें आपको बताता हूं अभी, वो सारी की सारी चीजें बस उतनी ही आपको ध्यान रखनी है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम कॉमन इमीटर एम्पलीफायर के बारे में। तो कॉमन इमीटर में देखो क्या होता है कि आपका जो इमीटर भाग होता है वो कॉमन रखा जाता है। इस प्रकार मान लिया हमने कोई इमीटर को क्या किया जाएगा, इनपुट और आउटपुट दोनों के अंदर कॉमन रखा जाता है। अब देखो, जब भी प्रश्न पूछा जाए कि सबसे ज्यादा जो है किस कॉन्फ़िगरेशन का यूज जो है हम एम्पलीफायर के रूप में करते हैं, तो आपका आंसर क्या होगा, कॉमन इमीटर एम्पलीफायर का यूज करते हैं। ठीक है, क्यों करते हैं, कारण बता देता हूं मैं। पावर गेन, वोल्टेज गेन और करंट गेन,
ये तीनों की तीनों जो आपकी होती है वो कॉमन इमिटर एम्पलीफायर में जो होती है वो सर्वाधिक होती है, सबसे अच्छी होती है। तो इस वजह से क्या होता है कि जो आपका कॉमन इमिटर एम्पलीफायर होता है उसका यूज हमेशा किस में किया जाता है, एम्पलीफायर के रूप में किया जाता है। जहां पर भी लीनियर एम्पलीफायर के विषय में पूछा जाए, रेखीय एम्पलीफायर, तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। लीनियर या रेखीय एम्पलीफायर के रूप में किसका यूज किया जाता है, हमेशा कॉमन इमिटर कॉन्फ़िगरेशन का यूज किया जाता है लीनियर एम्पलीफायर में। जहां भी प्रश्न आए रेखिक एम्पलीफायर और लीनियर एम्पलीफायर के रूप में किस कॉन्फ़िगरेशन का यूज किया जाता है, तो आपका आंसर क्या होगा, कॉमन इमिटर एम्पलीफायर। क्यों होता है, क्योंकि इसकी जो पावर गेन, वोल्टेज गेन और करंट गेन जो होती है वो काफी अच्छी होती है। दो चीजें होगी, दो प्रश्न यही बन गए आपके। तीसरा आपको पता है कि इमिटर भाग जो है वो कॉमन रखा जाएगा। इसके बाद बात करते हैं हम मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट, क्या ध्यान रखना है आपको, कॉमन इमिटर एम्पलीफायर की करंट गेन का मान। कई बार पूछा गया है, स्टार मार्क कर लीजिए इसको, सीधा फैक्ट है। कॉमन इमिटर एम्पलीफायर की करंट गेन का मान 50 से लेकर के 300 होता है। आपकी बुक में कुछ भी लिखा हो उससे कोई मतलब नहीं है। जो लोकल गाइड है उसमें किसी में 50 से 200 दे रखा है, 50 से 250 दे रखा है, उसका कोई महत्व नहीं है। 50 से लेकर के 300 जो होता है वो करंट गेन का मान होता है। निम्मी की ऑफिशियल बुक में लिखा हुआ है स्पष्ट रूप से, और कई परीक्षा में पूछा गया है वहां पर भी यही आंसर माना गया है। तो आपको ध्यान रखना है, बस कॉमन इमिटर एम्पलीफायर में इससे ज्यादा कुछ नहीं पढ़ना। पहली चीज क्या ध्यान रखोगे, पावर गेन, वोल्टेज गेन और करंट गेन सर्वाधिक होती है। दूसरा, रेखीय एम्पलीफायर के रूप में सर्वाधिक इसका यूज किया जाता है। तीसरा, इसकी जो करंट गेन होती है, हिंदी में वाले यदि हिंदी मीडियम यदि प्रश्न लिखा आ सकता है, धारा लब्धि बोला जाता है इसको, धारा लब्धि। जो करंट गेन होती है वो कितनी होती है, 50 से लेकर के 300 होती है। तो ये जो होता है वो हमारा क्या होता है, कॉमन इमिटर एम्पलीफायर। अब बात करते हैं अगले एम्पलीफायर के विषय में। तो कॉन्फ़िगरेशन के आधार पर हमारा दूसरा जो टाइप है वो होता है कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर। कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर। अब देखो, कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर में क्या होगा कि आपका जो कलेक्टर भाग होगा वो तो कॉमन रखा जाएगा इनपुट और आउटपुट दोनों में, और जो आपका आउटपुट सिग्नल होगा वो कहाँ प्राप्त होगा, इमिटर और कलेक्टर के ऊपर। तो अब देखो इसके विषय में महत्वपूर्ण चीजें क्या क्या ध्यान रखनी है हमें, कि कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर की वोल्टेज गेन कम होती है, ये ध्यान रखना। वोल्टेज गेन का मान कम होता है, वोल्टेज गेन जो होती है वो कम होती है, लेकिन करंट गेन का मान ज्यादा होता है। मतलब वोल्टता लब्धि का मान तो कम, और जो आपकी करंट गेन होती है उसका मान क्या होता है, ज्यादा होता है। तो इसलिए क्या होता है कि जो आपका कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर होता है, इसका उपयोग वहां पर किया जाता है जहां पर जो दो सर्किट में जो इम्पीडेंस हो उनका अलग अलग हो, या प्रतिबाधा की मैचिंग के रूप में। तो जहां पर मान लिया हमने एक सर्किट का प्रतिरोध ज्यादा और एक सर्किट का प्रतिरोध कम है, तो इम्पीडेंस कहने का मतलब एक प्रकार का रेजिस्टेंस, तो प्रतिबाधा को मिलाने के लिए या उच्च प्रतिबाधा और निम्न प्रतिबाधा को आपस में जो है उनके बीच में सामंजस्य बिठाने के लिए किस एम्पलीफायर का हम यूज करते हैं, कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर का। तो अगली महत्वपूर्ण चीज क्या है कि कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर का यूज कहाँ किया जाता है, प्रतिबाधा मैचिंग में किया जाता है। प्रतिबाधा मतलब इम्पीडेंस मैचिंग। सामान्य शब्दों में मैं बात करूं तो एक उच्च प्रतिरोधी सर्किट और एक उच्च निम्न प्रतिरोधी सर्किट, दोनों का मिलान करने के लिए जहां पर इस प्रकार का सर्किट हो वहां किसका यूज किया जाएगा, कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर का यूज करते हैं। अब बात करते हैं हम करंट गेन के विषय में। तो कॉमन कलेक्टर एम्पलीफायर की यदि मैं करंट गेन की बात करूं तो सीधा ध्यान रखना है आपको, 50 से लेकर के कितनी होती है, 500 तक होती है। तो क्या चीज निकल करके आई कि करंट गेन जो होती है वो कॉमन इमिटर की अपेक्षा कॉमन कलेक्टर की क्या होती है, ज्यादा होती है। तो ये चार चीजें आप ध्यान रखोगे कि वोल्टेज गेन कम होती है, करंट गेन ज्यादा होती है। यूज कहाँ करते हैं, सामान्य रूप से एम्पलीफायर की तरह नहीं करते,
लेकिन जहाँ पर प्रतिबाधा मैचिंग करनी हो वहाँ पर करेंगे। और जो करंट गेन का मान होता है वो क्या होता है आपका 50 से लेकर के 500 होता है। बढ़ते हैं आगे, बात करते हैं कॉमन बेस की। तो कॉन्फ़िगरेशन के आधार पर जो अगला प्रकार होता है वो कॉमन बेस एम्पलीफायर होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि प्रायः एम्पलीफायर के रूप में कॉमन बेस एम्पलीफायर का यूज नहीं किया जाता। बेस को कॉमन रख करके एम्पलीफायर का क्या कर सकते हैं हम, निर्माण नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि जो इसका इनपुट रेजिस्टेंस होता है वो और जो अन्य जो चीज़ें वोल्टेज गेन, पावर गेन, ये सब क्या होती है, एक एम्पलीफायर के रूप में काम करने के लिए जो है वो आदर्श रूप से सही नहीं होती, इसलिए इसका यूज प्रायः नहीं किया जाता। तो इसके विषय में आपको सिर्फ एक ही चीज़ ध्यान रखनी है कि कॉमन बेस का सिर्फ यूज वहीं कर सकते हैं जहां पर हमें वोल्टेज एम्पलीफायर बनाना हो। तो वोल्टेज एम्पलीफायर या वोल्टता एम्पलीफायर में इसका यूज फिर भी किया जा सकता है, लेकिन सामान्य एम्पलीफायर उसमें इसका यूज जो है वो नहीं किया जाता। तो पहली चीज़ आपकी क्लियर होगी कि कॉन्फ़िगरेशन के आधार पर एम्पलीफायर को कितने भागों में बांटा गया है, 3 भागों में। कॉमन कलेक्टर, कॉमन इमीटर और कॉमन बेस, तीनों की महत्वपूर्ण चीज़ें जो थी वो हमने पढ़ ली। अब बात करते हैं आगे और बढ़ते हैं कि दूसरा जो किस आधार पर इसको बांटा गया है। अब बात करते हैं हम सिग्नल के आधार पर। सिग्नल के आधार पर तो अभी पहले हमने पढ़ा था कॉन्फ़िगरेशन के आधार पर, अब है सिग्नल के आधार पर। इनमें से ही ज़्यादातर प्रश्न पूछे जाते हैं। सिग्नल के आधार पर देखो, आपको पता है कि एक तो हम क्या देते हैं, इनपुट, और एक हम देते हैं आउटपुट लेते हैं। तो इनपुट और आउटपुट इन दोनों के आधार पर अलग अलग उनको बांटा जाता है। तो इनपुट के आधार पर यदि मैं बात करूं तो सबसे पहला टाइप होता है हमारा लो सिग्नल एम्पलीफायर। इनपुट के आधार पर बता रहा हूं, ध्यान रखिएगा, लो सिग्नल एम्पलीफायर। और दूसरा होता है हमारा जो है हाई सिग्नल या बिग सिग्नल एम्पलीफायर भी लिखा हुआ मिलेगा आपको, बिग सिग्नल एम्पलीफायर। कुछ भी ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है ये। आपको क्या ध्यान रखना है कि लो सिग्नल एम्पलीफायर में कौन से एम्पलीफायर आता है, जो आपका वोल्टेज एम्पलीफायर होता है। वोल्टेज एम्पलीफायर मतलब लो वोल्टेज को जो हाई वोल्टेज में एम्पलीफाई कर रहा है, या फिर मतलब कम मान के वोल्टेज सिग्नल को ज़्यादा मान के वोल्टेज सिग्नल में कन्वर्ट कर रहा है, तो वो क्या होता है आपका लो सिग्नल एम्पलीफायर। उसके बाद यदि हम बात करें हाई सिग्नल एम्पलीफायर की, तो हाई सिग्नल एम्पलीफायर में जो आते हैं आपके वो पावर एम्पलीफायर आते हैं। पावर एम्पलीफायर क्या होते हैं अभी जस्ट हम पढ़ेंगे थोड़ी देर बाद, तो इनके विषय में अलग अलग अध्ययन करेंगे। तो पावर एम्पलीफायर आप ये समझिए कि जो पावर को क्या करते हैं, पावर सिग्नल को बढ़ाने का काम करते हैं, वो पावर एम्पलीफायर होते हैं। इनको भी अलग अलग टाइप में बांटा हुआ है। इनके विषय में जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें होंगी अभी हम देखेंगे। तो अभी आपको क्या ध्यान रखना है कि इनपुट के आधार पर आपका एम्पलीफायर कितने भागों में बांट दिया मैंने, 2 भागों में। लो सिग्नल को बोला जाता है वोल्टेज एम्पलीफायर, और हाई सिग्नल को क्या बोला जाता है, पावर एम्पलीफायर। ठीक है, चलिए बात करते हैं अब आउटपुट के आधार पर। तो आउटपुट के आधार पर देखो, आउटपुट के आधार पर यदि हम बात करें तो आउटपुट के आधार पर आपको पता है कि एक एम्पलीफायर को कैसे कैसे काम करता है। एक तो आपका हो गया करंट एम्पलीफायर, एक आपका हो गया वोल्टेज एम्पलीफायर, और एक आपका होता है जो है वो पावर एम्पलीफायर। तो इन्हीं 3 चीज़ों के जो सिग्नल होते हैं उन्हीं को एम्पलीफायर बढ़ाने का काम करता है। तो इसमें कुछ भी देखने वाली चीज़ तो है ही नहीं कि करंट एम्पलीफायर क्या होता है। तो करंट एम्पलीफायर निम्न जो करंट सिग्नल की धारा होती है उस सिग्नल को हाई करंट सिग्नल की धारा में कन्वर्ट करने का जो काम करता है वो करंट एम्पलीफायर। यही काम वोल्टेज एम्पलीफायर में होता है, और जो पावर को कन्वर्ट कर देते हैं तो उसको बोला जाता है पावर एम्पलीफायर। लेकिन महत्वपूर्ण क्या है परीक्षा की दृष्टि से कि करंट एम्पलीफायर और वोल्टेज एम्पलीफायर इन दोनों के विषय में प्रश्न पूछा जाता है। तो आपको ध्यान रखना है, वैसे मैं बता चुका हूँ, करंट एम्पलीफायर के रूप में किन किन कॉन्फ़िगरेशन का यूज करते हैं एक बार फिर से मैं बता देता हूँ। कॉमन इमीटर का और कॉमन कलेक्टर का। लिखा आ सकता है धारा प्रवर्धक के रूप में किस प्रकार के कॉन्फ़िगरेशन को आप प्राथमिकता दोगे। तो पहली बात तो दोनों तो लिखे हुए नहीं आएंगे एक जगह कि कॉमन इमीटर भी लिखा हो कॉमन कलेक्टर भी लिखा हो।
तो दोनों में से कोई एक होगा, तो या तो हम कॉमन कलेक्टर का यूज कर सकते हैं या फिर कॉमन इमीटर का यूज करते हैं। लेकिन वोल्टेज एम्पलीफायर के रूप में किसका यूज किया जाता है? बात यदि हम करें वोल्टेज एम्पलीफायर की, तो वोल्टेज एम्पलीफायर के रूप में अभी मैंने आपको बताया था थोड़ी देर पहले, कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन का यूज जो है वो वोल्टेज एम्पलीफायर के रूप में किया जाता है। ठीक है, करंट के लिए कॉमन इमीटर और कॉमन कलेक्टर, और वोल्टेज के लिए कॉमन बेस एम्पलीफायर का यूज करते हैं। अब बात करते हैं पावर एम्पलीफायर के विषय में। अब चलते हैं आगे और बात करते हैं बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण पावर एम्पलीफायर्स के बारे में। तो पावर एम्पलीफायर क्या होता है कि ऐसे एम्पलीफायर जो लो पावर के सिग्नल को हाई पावर के सिग्नल में कन्वर्ट कर देते हैं, वो आपके क्या कहलाते हैं? पावर एम्पलीफायर कहलाते हैं। बात करते हैं पावर एम्पलीफायर को बांटा कितने भागों में गया है, यहीं से प्रश्न बनते हैं और ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। पावर एम्पलीफायर को देखो कितने प्रकार के होते हैं। सबसे पहले होते हैं क्लास ए, दूसरा आपका होता है क्लास बी पावर एम्पलीफायर, तीसरे आपके होते हैं क्लास ए बी, और चौथे आपके होते हैं क्लास सी एम्पलीफायर। बात कर रहे हैं किसकी? हम पावर एम्पलीफायर की। तो पावर एम्पलीफायर को कितने भागों में बांट दिया हमने? 4 भागों में बांट दिया। कौन कौन से? क्लास ए, क्लास बी, क्लास ए बी और क्लास सी। अब इन चारों की अपनी अलग अलग विशेषता होती है। सिर्फ जो परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण जो चीजें हैं उन्हीं के बारे में अध्ययन करेंगे जहां से प्रश्न बना है और बन सकता है। सबसे पहले मैं बात करता हूं क्लास ए एम्पलीफायर की। तो इसके विषय में 5-6 जो महत्वपूर्ण बातें हैं वही ध्यान रखनी है हमें। कि सबसे पहले हम बात करें कि जो क्लास ए एम्पलीफायर होता है उसमें जो क्यू पॉइंट होता है, तो ये क्यू पॉइंट भी चलिए मैं पहले आपको क्यू पॉइंट और डीसी लोड लाइन क्या होती है इसके विषय में बताता हूं। उसके बाद हम क्लास ए एम्पलीफायर के विषय में पढ़ेंगे ताकि हमें अच्छे से समझ में आएगा। तो बात करते हैं डीसी लोड लाइन क्या होती है और जो हमारा क्यू पॉइंट होता है वो क्या होता है। तो जब भी किसी ट्रांजिस्टर का यूज हम एम्पलीफायर की तरह करते हैं तो उसका जो एम्पलीफायर एक्शन होता है या एम्पलीफाइंग एक्शन सिग्नल होता है वो कैसे काम करता है कि जब आप सर्किट में या किसी एम्पलीफायर के इनपुट पर सिग्नल प्रदान करते हो तो क्या होता है, आपकी बेस करंट प्रवाहित होती है। और बेस करंट में परिवर्तन के कारण क्या होता है, जो आपकी जो कलेक्टर धारा होती है और जो VCE या फिर कलेक्टर वोल्टेज होती है उनके अंदर भी क्या होते हैं, परिवर्तन आते हैं। तो यदि हम बात करें तो होता क्या है कि जो एक तरफ हमने मान लिया निम्न प्रतिरोध का सर्किट है और एक तरफ होता है उच्च प्रतिरोध का सर्किट। क्यों? क्योंकि यदि हम ज्यादातर यूज किसका करते हैं, कॉमन इमीटर का, तो इमीटर भाग हमारा क्या रखा जाता है, कॉमन रखा जाता है और कलेक्टर भाग जो है वो आउटपुट में लिया जाता है। तो जब हम बात करें कि जो एम्पलीफायर होता है उसको ट्रांसफर टू रेजिस्टेंस भी बोला जाता है, ट्रांसफर टू रेजिस्टेंस। ट्रांसफर टू रेजिस्टेंस क्यों बोला जाता है? क्योंकि ये क्या करता है, जो सिग्नल होता है उस सिग्नल को निम्न प्रतिरोध सर्किट से उच्च प्रतिरोध सर्किट की ओर क्या करता है, फॉरवर्ड करने की योग्यता रखता है। मतलब यहाँ का हमारा जो इनपुट रेजिस्टेंस होता है वो लो है और यहाँ का क्या होता है, हाई होता है। तो जो हमें सिग्नल प्राप्त होता है वो भी जब हम अभी आगे पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि कलेक्टर भाग के ऊपर ही क्या होता है, एक रेजिस्टेंस लगाया जाता है, उस रेजिस्टेंस के ऊपर ही हमें क्या मिलता है, सिग्नल मिलता है। तो जब निम्न प्रतिरोध सर्किट से उच्च प्रतिरोध सर्किट की ओर जो उसकी स्थानांतरण करने की या फिर सिग्नल को भेजने की जो योग्यता होती है उसके कारण क्या बोला जाता है, एक जो हमारा एम्पलीफायर होता है उसको ट्रांसफर टू रेजिस्टेंस भी कहा जाता है। अब बात करते हैं डीसी लोड लाइन और क्यू पॉइंट क्या होता है। ज्यादा कुछ हमें ध्यान नहीं रखना, आपको बस ये ध्यान रखना है कि डीसी लोड लाइन क्या होती है। बेसिकली किसी भी ट्रांजिस्टर के आउटपुट अभिलक्षण पर बनाई जाती है। सबसे पहली चीज क्या, आउटपुट पर, ठीक है।
क्योंकि हम एम्पलीफायर है, एम्पलीफायर में सिग्नल हमें कहाँ लेना है, आउटपुट के ऊपर लेना है। तो वहाँ पर क्या होता है कि एक काल्पनिक रेखा बनाई जाती है जिसको क्या बोला जाता है, डीसी लोड लाइन। ऐसा नहीं है कि एम्पलीफायर के ऊपर खींची जाती है। जब सर्किट का डिजाइन किया जाता है तो उसके अंदर क्या होता है, जो हमारा ऑपरेटिंग पॉइंट होता है उस ऑपरेटिंग पॉइंट को क्या रखना चाहिए, स्थिर रहना चाहिए। तो यदि हमारा ऑपरेटिंग पॉइंट स्थिर नहीं रहेगा तो उसमें क्या होगा, डिस्टॉर्शन पैदा होगा। उसमें क्या है, चड़चड़ाहट की आवाज आपने सुनी होगी रेडियो में। तो इस प्रकार की ये जो समस्याएं उत्पन्न होती है वो किसकी वजह से होती है, क्यू पॉइंट के स्थिर ना रहने के कारण। इसको क्या बोला जाता है, क्यू पॉइंट या जो हमारा ऑपरेटिंग पॉइंट। तो इसलिए क्या किया जाता है कि जो आउटपुट होता है हमारा, जैसे हम बात करें कॉमन इमीटर की, तो कॉमन इमीटर का जो आउटपुट अभिलक्षण होता है, ट्रांजिस्टर के अभिलक्षण भी हमने पढ़ने थे। तो हम बात करें, जो ध्यान रखना है आपको, इनपुट अभिलक्षण और आउटपुट अभिलक्षण। सीधा पहले यहां समझ लो कि आउटपुट अभिलक्षण किस किस के बीच में होता है। जो आपका आउटपुट की धारा और आउटपुट की वोल्टेज के बीच में जो अभिलक्षण बनाया जाता है वो आपका क्या होता है, आउटपुट अभिलक्षण होता है। और इनपुट की धारा और इनपुट की वोल्टेज के बीच में जो अभिलक्षण खींचा जाता है उसको बोला जाता है इनपुट अभिलक्षण। तो इस प्रकार डीसी लोड लाइन किसके ऊपर खींची जाती है, आउटपुट के ऊपर, ना कि इनपुट पर। तो होता क्या है कि जैसे ये हमारी कोई धारा होगी, जब हम आउटपुट अभिलक्षण बनाएंगे, ये हमारी आउटपुट के ऊपर वोल्टेज क्या होगी, VCC, कोई आउटपुट वोल्टेज हो गई। तो अब देखो क्या किया जाता है कि यहाँ एक कोई काल्पनिक रेखा मान ली हमने, इस प्रकार की कोई रेखा बना दी जाती है। तो अब क्यू पॉइंट देखो क्या होता है, सीधा सिंपल ये समझो कि जो ऑपरेटिंग पॉइंट है ना हमारा, अब ये रेखा जो होती है वो बेसिकली क्या होता है, अलग अलग रीजन के अकॉर्डिंग काम करती है। जैसे हमने पढ़े थे, आपका सैचुरेशन रीजन हो गया, कट ऑफ रीजन हो गया, इन्वर्टेड हो गया। तो वहां मैंने आपको बताया था कि हमेशा जो ट्रांजिस्टर होता है उसका यूज हमें किस में करना चाहिए, एक्टिव रीजन में करना चाहिए। तो ये क्या करती है कि एक रेखा को बना लिया, रेखा बना करके अब हमें क्या करना है कि जो हमारा ऑपरेटिंग पॉइंट है, आपको बस यही ध्यान रखना है कि पहली चीज कि आउटपुट अभिलक्षण के ऊपर बनाई जाती है। दूसरा कि जो ऑपरेटिंग पॉइंट है ना वो हमेशा क्या रहना चाहिए, स्थिर रहना चाहिए। तो ऑपरेटिंग पॉइंट को मान लिया, ये हमने कोई ऑपरेटिंग पॉइंट ले लिया, तो ऑपरेटिंग पॉइंट इस प्रकार का होना चाहिए कि वो क्या है, ना तो समय के साथ में परिवर्तित हो और ना वो क्या है, उसमें जैसे रेजिस्टेंस बढ़ गया, ताप बढ़ गया, तो उसकी वजह से क्या है, उसमें जो है वो ऑपरेटिंग पॉइंट भी हमारा स्थिर नहीं होना चाहिए, अस्थिर नहीं होना चाहिए। तो इसलिए क्या किया जाता है, एक क्या किया जाता है, डीसी लोड रेखा बनाई जाती है और उसके ऊपर क्या किया जाता है, एक ऑपरेटिंग पॉइंट स्थिर कर दिया जाता है। तो कोई भी एम्पलीफायर जो आपका होता है उसकी जो स्टेबिलिटी होती है वो हमेशा किस पर निर्भर करती है, उसके ऑपरेटिंग पॉइंट पर करती है। तो जब ऑपरेटिंग पॉइंट यदि मान लो आपका सैचुरेशन रीजन में जा रहा है तो भी उसमें जो है वो अस्थिरता पैदा होगी। यदि आपका कट ऑफ में जा रहा है तो भी उसमें क्या होगी, अस्थिरता पैदा होगी। तो इसलिए हमेशा क्या ध्यान रखना है, जो ऑपरेटिंग पॉइंट होता है वो हमेशा किस में सेलेक्ट किया जाता है, एक्टिव रीजन में ही रखा जाता है उसको। तो आपका ऑपरेटिंग पॉइंट यदि आप मान लिया यहाँ ले लिया तो नीचे चली गई तो आपका कट ऑफ रीजन में चला जाएगा। यहाँ ले लिया तो आपका मान लिया कि एक सैचुरेशन रीजन में आपकी वेव चली जाएगी। जैसे यहाँ पर ये मैक्सिमम होती है लिमिट, मान लिया ये हमारी मैक्सिमम लिमिट है, ये इधर हमारी मैक्सिमम लिमिट है, वोल्टेज का मान इससे ज़्यादा नहीं होगा और करंट का इससे ज़्यादा। तो अब यहाँ अगर हमने ले लिया ऑपरेटिंग पॉइंट सेट किया तो यहाँ से देखो वेव हमारी किस में जा रही है, ऊपर सैचुरेशन को भी पार कर देगी। और इधर ले लिया, नीचे ले लिया, मान लिया मैं यहाँ ले लेता हूँ तो क्या होगी, मेरी वेव जो है वो कट ऑफ रीजन में चली जाती है। तो इसलिए क्या होता है, हमेशा ऑपरेटिंग पॉइंट को किस में रखना चाहिए, एक्टिव रीजन में रखना चाहिए। और क्या होना चाहिए कि जो आपका पॉइंट है वो किससे, ताप वृद्धि से या फिर जो है बेस धारा में परिवर्तन से, इन सब से क्या है, हमारा ऑपरेटिंग पॉइंट जो है वो प्रभावित नहीं होना चाहिए। तो ऐसा किस कंडीशन में हो सकता है, वो हो सकता है जब हमारा ऑपरेटिंग पॉइंट एकदम मिडिल में और किस रीजन में हो, एक्टिव रीजन में हो। उसके बाद
आपको ये चीज़ पता ही है कि मीटर जंक्शन फॉरवर्ड में होता है और कलेक्टर हमेशा रिवर्स में होता है। लेकिन ध्यान क्या रखना है कि जब ये डीसी लोड लाइन और ये सब बनाया जाता है तो लोड रेजिस्टेंस का होना आवश्यक होता है। वहाँ पर लोड रेजिस्टेंस के होने पर ही क्या होता है कि हमें पता चलता है कि हमारा सिग्नल जो है वो किस रीजन की ओर बढ़ रहा है, क्या वो कट ऑफ में जा रहा है या फिर वो सेचुरेशन में जा रहा है। तो उसके अकॉर्डिंग क्या कर दिया जाता है, एक स्टेबिलिटी पॉइंट सेट कर दिया जाता है। उस स्टेबिलिटी पॉइंट को क्या बोला जाता है, क्यू पॉइंट बोला जाता है या फिर उसको बोला जाता है स्थिरांक बिंदु। तो ये होती है आपकी डीसी लोड लाइन और क्यू पॉइंट। ज़्यादा नहीं ध्यान रखना, बस यही रखना है कि आउटपुट अभिलक्षण पर एक काल्पनिक रेखा होती है, उस काल्पनिक रेखा के बीचों बीच एक ऑपरेटिंग पॉइंट सेट कर दिया जाता है। वो ऑपरेटिंग पॉइंट हमारा किस रीजन में होना चाहिए, एक्टिव रीजन में। अब बात करते हैं हम जो पावर एम्पलीफायर में मैंने आपको बताया था, तो क्लास ए पावर एम्पलीफायर की। तो हम बात कर रहे थे क्लास ए एम्पलीफायर की। तो अभी जो मैंने आपको बताया था, तो क्लास ए एम्पलीफायर में जो क्यू पॉइंट होता है वो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि पूरा बीचों बीच लिया जाता है। ठीक है, डीसी भार रेखा के पूरा मिडिल में लिया जाता है। प्रश्न कई बार पूछा जाता है, प्रश्न ऐसे नहीं पूछेगा वो आपसे, प्रश्न वो वेव फॉर्म में पूछता है। तो जिससे क्या होता है कि जब आपने मिडिल में पॉइंट ले लिया क्यू पॉइंट, पहला प्रश्न तो यही हो गया कि पॉइंट मिडिल जो क्यू पॉइंट है वो कहाँ लिया जाता है, मिडिल में। दूसरा कि क्लास ए एम्पलीफायर क्या करता है, पूरी जो है वो तरंग प्रदान करता है। मतलब इनपुट का जितना सिग्नल हम उसको दे रहे हैं, सेम उसी टाइप का सिग्नल वो आउटपुट में प्रदान करता है, पूरा 360 डिग्री का। जैसे अभी आगे हम पढ़ेंगे जो बी ए बी ये सारे एम्पलीफायर, तो इसमें आपको क्लियर हो जाएगा। तो ये आउटपुट की इसकी तरंग भी कैसी होती है, पूरी मतलब इनपुट सिग्नल की। ये आपका मान लिया इनपुट है, तो आउटपुट में भी ये पूरा 360 डिग्री का क्या करेगा, सिग्नल प्रदान करता है। ठीक है, तो पूरा 360 डिग्री का क्या होता है, इसमें आउटपुट सिग्नल होता है। उसके बाद क्या ध्यान रखना है, क्लास ए एम्पलीफायर का यूज, उससे फालतू कुछ भी नहीं पढ़ना इसमें। तो क्लास ए एम्पलीफायर का यूज आपको मैं बता दूं, 2 जगह या 3 जगह होती है। तो आपने देखा होगा जो माइक्रोफोन होता है, टेप रिकॉर्डर होता है, इन सब में किसका यूज किया जाता है, टेप रिकॉर्डर का जो प्ले हेड होता है उसमें, इन सब में किसका यूज किया जाता है, आपका क्लास ए एम्पलीफायर का। अब एक महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा जाता है इसमें से, तो उसमें क्या है कि प्रश्न देखे होंगे आपने कि क्लास ए एम्पलीफायर की एफिशिएंसी कितनी होती है, क्लास बी की, क्लास ए बी की, क्लास सी की। एफिशिएंसी जरूर ध्यान रखनी है आपको। तो यदि मैं बात करूं क्लास ए एम्पलीफायर की एफिशिएंसी 2 प्रकार की है, 35% और 50%। ये 35 और 50 किस पर निर्भर करते हैं, कपलिंग पर निर्भर करते हैं, ये भी ध्यान रखना है आपको। ठीक है, 35 कपलिंग देखो क्या होती है। जब मैंने आपको स्टार्टिंग वीडियो हमने किया था तो हमने देखा था मल्टी स्टेज एम्पलीफायर के बारे में। मल्टी स्टेज एम्पलीफायर में क्या किया जाता था कि जो एक एम्पलीफायर का जो आउटपुट सिग्नल है वो दूसरे एम्पलीफायर के इनपुट सिग्नल में प्रदान कर दिया जाता है। तो वहां पर क्या किया जाता है कि जो आउटपुट से सिग्नल हम दे रहे हैं दूसरे एम्पलीफायर के इनपुट को, तो वहां उन दोनों को जोड़ने के लिए कपलिंग का यूज होता है। तो वो हो सकता है रेजिस्टेंस हो सकता है ट्रांसफार्मर कपलिंग हो। तो इस प्रकार क्या होता है, अलग अलग कपलिंगों का यूज होता है, वो हम आगे पढ़ेंगे। फिलहाल के लिए क्या ध्यान रखना है कि यदि आपने रेजिस्टेंस कपलिंग का यूज किया है, कौन सी कपलिंग, प्रतिरोध कपलिंग या रेजिस्टेंस कपलिंग, दोनों प्रश्न पूछे गए हैं कि यदि एक क्लास ए एम्पलीफायर में रेजिस्टेंस कपलिंग का यूज होता है तो उसकी एफिशिएंसी कितनी बतानी है आपको, 35% होती है। और यदि ट्रांसफार्मर कपलिंग का यूज किया गया है तो उसकी एफिशिएंसी कितनी हो जाती है, 50% हो जाती है। ठीक है, तो एफिशिएंसी बाइज आपको पता चल रहा होगा कि एफिशिएंसी कम होती है, इसीलिए जो छोटी चीजें होती है उनमें इसका यूज किया जाता है। इस प्रकार क्लास ए एम्पलीफायर में आपको क्यू पॉइंट ध्यान रखना है, कहाँ होता है, आउटपुट वेव फॉर्म इनपुट की कितने % होती है, पूरी होती है 360 डिग्री, किस किस में यूज होता है, 1-2 महत्वपूर्ण यूज, यही परीक्षा में पूछे गए हैं बार बार। और एफिशिएंसी निर्भर किस पे करती है, कपलिंग पे, और कपलिंग के टाइप अभी आगे हम पढ़ लेंगे। जैसे आपने देखा होगा प्रतिरोध कपलिंग, ट्रांसफार्मर कपलिंग, डायरेक्ट कपलिंग, तो इस प्रकार ये अलग अलग होती है।
तो ये होता है हमारा क्लास ए एम्पलीफायर। बात कर लेते हैं क्लास बी एम्पलीफायर, पावर एम्पलीफायर की। तो सबसे पहले वही क्यू पॉइंट के आधार पर ही, तो क्लास बी एम्पलीफायर का क्यू पॉइंट आपको ध्यान रखना है, उसका हमने कहाँ लिया था, बीचों बीच लिया था, बिल्कुल मिडल में। क्लास बी का कहाँ लेते हैं, कट ऑफ पॉइंट पर लेते हैं, कट ऑफ रीजन में लिया जाता है। कट ऑफ रीजन में लेने से क्या होता है कि जो हमें आउटपुट प्राप्त होता है वो क्या होता है, सिर्फ जो इनपुट होता है उसका आधा होता है, या 180 डिग्री आप मान सकते हो। तो जैसा हमने पढ़ा था जब मैंने अर्ध तरंग दृष्टिकारी या हाफ वेव रेक्टिफायर आपको बताया था, तो उसकी वेव किस प्रकार की प्राप्त हो रही थी, इस प्रकार से आधी। तो बिल्कुल इसका जो तरंग रूप होता है वो क्या होता है, कहने का मतलब यदि ये हमारा इनपुट है तो ये आउटपुट के रूप में कितना देगा, सिर्फ ये प्रदान करेगा, ये हिस्सा ऊपर वाला। तो सिर्फ इसमें जो सिग्नल का प्रवर्धन होता है वो 180 डिग्री में होता है, आउटपुट इसका 180 डिग्री प्राप्त होता है। क्यों होता है, क्योंकि इसका जो कट ऑफ पॉइंट हमने क्या ले लिया, बिल्कुल यहाँ पर ले लिया, सॉरी क्यू पॉइंट हमने बिल्कुल कहाँ पर ले लिया, कट ऑफ रीजन में ले लिया। तो जो नेगेटिव की तरंग होती है वो हमें किसमें, सिग्नल के रूप में उसको प्रवर्धित वो नहीं करता, और आउटपुट इसका 180 डिग्री प्राप्त होता है। अब यदि हम बात करें इसके यूज की, तो इसका यूज जो बैटरी से चलने वाले रेडियो होते हैं, ठीक है, टेप रिकॉर्डर हो गया आपका, इन सब में किया जाता है। अब देखो टेप रिकॉर्डर ए में भी आया था, टेप रिकॉर्डर बी में भी आ गया। तो यदि दोनों ही दिए हों तो आपका आंसर क्या होगा, बी करना है आपको, क्लास बी, क्योंकि क्लास बी एम्पलीफायर की जो एफिशिएंसी होती है वो क्लास ए की तुलना में काफ़ी ज़्यादा होती है। 78.5% इसकी क्या होती है, दक्षता होती है, ठीक है। और अलग पॉइंट क्या था कि क्लास ए एम्पलीफायर का यूज मैंने आपको बताया था, टेप रिकॉर्डर का जो प्ले हेड होता है उसमें होता है, और जो बैटरी चालित रेडियो और टेप रिकॉर्डर में जो ज़्यादातर यूज होता है वो क्लास बी एम्पलीफायर। उसके बाद में इसकी एफिशिएंसी कितने परसेंट होती है, 78.5%। तो इतनी चीज़ें आपको क्लास बी पावर एम्पलीफायर में ध्यान रखनी है। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं क्लास सी पावर एम्पलीफायर की। चलो उससे पहले पढ़ लेते हैं हम क्लास ए बी। तो क्लास ए बी में देखो क्या होगा कि क्लास ए में हमने पढ़ा था कि जो क्यू पॉइंट था वो बिल्कुल मिडिल में था, क्लास बी में जो क्यू पॉइंट था वो बिल्कुल कट ऑफ रीजन में था। तो क्लास ए बी में क्या होता है, इन दोनों के बीच में, मान लिया ना तो वो ज़्यादा बीच में होगा और ना ज़्यादा वो कहाँ होगा, कट ऑफ रीजन में होगा। तो इसमें आपको क्या ध्यान रखना है कि इसकी आउटपुट तरंग किस प्रकार की होती है कि जो पॉजिटिव साइकिल होता है वो तो पूरा प्राप्त होता है, जैसे पॉजिटिव साइकिल तो पूरा प्राप्त होगा, लेकिन नेगेटिव वाला साइकिल क्या होता है, आधा ही प्राप्त होता है, ठीक है, जैसे इस प्रकार से, फिर पॉजिटिव साइकिल पूरा और फिर नेगेटिव साइकिल जो है वो आधा। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है, पॉजिटिव साइकिल आपका पूरा प्राप्त होता है और नेगेटिव साइकिल जो है वो आधा प्राप्त होता है। क्योंकि जब बी में हमने पढ़ा था तो बी का तो ये, जैसे यहाँ पर कोई तरंग थी तो तरंग का वो क्या कर रहा था, नेगेटिव वाला हिस्सा तो हमें पूरा प्राप्त ही नहीं हो रहा था। इसमें क्या होगा कि पॉजिटिव वाला पूरा और नेगेटिव वाला आधा प्राप्त होता है। ये भी कई बार प्रश्न पूछा गया है। तो क्लास ए बी एम्पलीफायर में जो आउटपुट वेव फॉर्म होता है वो कैसा होता है, पॉजिटिव साइकिल पूरा प्राप्त होगा और नेगेटिव साइकिल जो है वो आधा प्राप्त होगा, ठीक है। अब बात करते हैं इसकी दक्षता के बारे में। तो दक्षता वही, जब हम दोनों के बीच में ले रहे हैं तो दक्षता में भी ज़्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है, 50 से लेकर के कितनी हो सकती है, 78.5% तक हो सकती है। क्यों, क्योंकि जैसे जैसे इस क्यू पॉइंट को आप ऊपर की ओर ले जाते जाओगे तो दक्षता क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। जैसे जैसे क्यू पॉइंट को नीचे की ओर लाते जाओगे तो दक्षता क्या हो जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो जहां पर भी मान लिया हमने थोड़ा कट ऑफ के पास में है तो हो सकता है दक्षता 70% हो, यदि बिल्कुल मिडिल के पास में है तो हो सकता है दक्षता कितनी हो, 50-55% हो। तो क्या ध्यान रखना है कि दक्षता कितनी होती है, 50 से लेकर के 78.5% तक, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हम क्लास सी एम्पलीफायर की। अब देखो क्लास सी एम्पलीफायर में सबसे पहले वही चीज क्यू पॉइंट की बात करते हैं।
तो क्लास ए में पढ़ा था पूरा बीच में, क्लास बी में यहाँ था, क्लास सी ए बी में यहाँ था, इस रीजन में कहीं भी हो सकता था। अब देखो क्लास सी में क्या होता है, जो कट ऑफ रीजन होता है ना उससे भी नीचे ले लेते हैं। क्यू पॉइंट कहाँ ले लेते हैं, कट ऑफ से भी नीचे, यहाँ ले लिया मान लिया। तो अब क्या होता है कि कट ऑफ पॉइंट मैंने आपको बताया जैसे जैसे नीचे लाओगे उसकी एफिशिएंसी बढ़ेगी। तो सबसे पहला महत्वपूर्ण प्रश्न तो यही कि इसकी जो एफिशिएंसी होती है ना वो 78.5% से भी ज्यादा होती है। अब देखो ये सीधा का सीधा प्रश्न है, 78.5 का मतलब है 78.5, उनमें मैंने 78.5 बताया था, तो 78.5 से ऊपर उसकी दक्षता नहीं जा सकती। तो इसकी दक्षता क्या होती है, आपसे पूछा जा सकता है कि पावर एम्पलीफायर के किस एम्पलीफायर में जो है वो जो एफिशिएंसी है वो सर्वाधिक होती है। हमारा आंसर क्या होगा, क्लास सी एम्पलीफायर। दूसरा प्रश्न कि इसका क्यू पॉइंट कहाँ लिया जाता है, तो कट ऑफ बिंदु से भी नीचे, कट ऑफ पॉइंट से भी क्या किया जाता है, नीचे लिया जाता है इसका क्यू पॉइंट। ठीक है। अब देखो कि जब आपने मिडिल में लिया था तो आपको वेव फॉर्म पूरा प्राप्त हो रहा था, जब मिडिल से कट ऑफ पे लाए थे तो आपको सिर्फ ये पॉजिटिव वाला मिल रहा था, जब ये वाला लेकर के आए थे ये बीच वाला, तब हमें पॉजिटिव पूरा मिल रहा था और नेगेटिव आधा मिल रहा था। अब क्या होगा, अब तो हम पूरा ही नीचे ले गए तो पॉजिटिव से भी कम प्राप्त होगा। अब जो आउटपुट सिग्नल की जो वेव होती है या तरंग होती है वो हमें पॉजिटिव साइकिल से भी कम प्राप्त होता है। मतलब कहने का कि ये जो साइकिल है इनपुट का मान लिया तो इसके भी बहुत ही कम, मतलब आधे चक्कर ही हमें क्या होगा मिलेगा। तो जिससे क्या होता है, हमारा जो क्लास सी एम्पलीफायर होता है उसकी जो एफिशिएंसी होती है वो सर्वाधिक बढ़ जाती है। तो ये थे हमारे पावर एम्पलीफायर। ध्यान रखना है आपको, जितनी चीजें बताई है ज्यादा फोकस उन्हीं पे करना है। तो दक्षता पे विशेष ध्यान देना आप तीनों की, जो चारों पूछे गए इनकी, तीन ही है बेसिकली, क्योंकि उसकी तो 50 से 78.5 के बीच में आ गई। तो दक्षता पे विशेष ध्यान देना है आपको। और महत्वपूर्ण प्रश्न और क्या हो सकता है कि जो क्लास ए में मैंने आपको बताया था, तो प्रश्न को पूरा पढ़ना आप, ट्रांसफार्मर कपलिंग के आधार पर पूछ रहा है या रेजिस्टेंस कपलिंग के आधार पर, तो उनकी दक्षता वेरी करती है दोनों के अकॉर्डिंग, तो वो चीज ध्यान रखनी है। अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं कि आगे किन आधारों पर इनको बांटा गया है। अब बात करते हैं अगला आधार क्या हो सकता है इनको बांटने का। तो जैसा हम पढ़ रहे थे कपलिंग के आधार पर, तो कपलिंग देखो पहले ही बता दिया मैंने कि जैसे एक एम्पलीफायर का आउटपुट दूसरे एम्पलीफायर के इनपुट के रूप में देना, ये मान लिया फर्स्ट और ये सेकंड। तो वहां पर क्या होता है कि जैसे कोई एक एम्पलीफायर किसी सिग्नल को उतना ज़्यादा एम्पलीफाई नहीं कर रहा जितनी हमें आवश्यकता है, तो उस केस में क्या किया जाता है, एक के बाद एक 2-3 स्टेज बना करके एम्पलीफायर की स्टेजें बना दी जाती है। तो उस कंडीशन में क्या होता है फिर कि हमारा जो जितना हमें आउटपुट सिग्नल प्राप्त करना होता है उतना आउटपुट सिग्नल हमें प्राप्त होता है। तो कपलिंग के आधार पर ज़्यादा इसमें भी नहीं देखना, हमें बाद में समझेंगे इनको। कपलिंग के आधार पर आपको क्या ध्यान रखना है कि जैसे कोई लो सिग्नल के एम्पलीफायर है, बहुत छोटे सिग्नल के एम्पलीफायर है जहां पर मान लिया 2 ही स्टेज एम्पलीफायर की जुड़ी हुई है, तो वहां पर क्या होता है, सीधे डायरेक्ट कपलिंग होती है। वहां पर क्या किया जाता है, डायरेक्ट कपलिंग होती है। कहने का मतलब जो पहले का आउटपुट सिग्नल है वो दूसरे के इनपुट में प्रदान करने के लिए बीच में कोई भी रेजिस्टेंस, कैपेसिटर या फिर ट्रांसफार्मर ये सब नहीं जोड़ा जाता, सीधा उनको क्या कर दिया जाता है, डायरेक्ट जोड़ दिया जाता है। तो डायरेक्ट कपलिंग में भी क्या होता है कि जैसे सिग्नल में रुकावटें पैदा होती है, लेकिन जैसे छोटे सिग्नल की है तो छोटे सिग्नल में डायरेक्ट कपलिंग चल जाती है, क्योंकि रेजिस्टेंस, कैपेसिटर और ट्रांसफार्मर इन सब में जो है वो खर्चा भी अधिक होता है। तो वहां पर कौन सी कपलिंग का यूज किया जाता है, डायरेक्ट कपलिंग। तो प्रश्न क्या पूछा जा सकता है कि लो सिग्नल जो एम्पलीफायर होते हैं उनमें कपलिंग का कौन सा प्रकार यूज लेते हैं हम, तो डायरेक्ट कपलिंग। उसके बाद बात करते हैं हम कि दूसरी जो टाइप होता है वो होती है आरसी कपलिंग। आर और सी कपलिंग का मतलब रेजिस्टेंस और कैपेसिटर। तो क्या किया जाता है कि जैसे आउटपुट प्रदान करने के लिए, अभी हम आगे पढ़ेंगे, तो
अभी हमें क्या ध्यान रखना है कि आउटपुट देने के लिए एक प्रतिरोध और कैपेसिटर का यूज किया जाता है। तो जो पहले का आउटपुट है वो दूसरे के इनपुट में देने के लिए बीच में प्रतिरोध और कैपेसिटर जोड़े होते हैं, तो इसको बोला जाता है आरसी कपलिंग। आरसी कपलिंग का नुकसान एक ये होता है कि जैसे इसमें रेजिस्टेंस का यूज होता है, तो रेजिस्टेंस के यूज की वजह से क्या होता है कि जब पहले का आउटपुट सिग्नल दूसरे के इनपुट में प्रदान किया जाता है तो सिग्नल में बहुत ज़्यादा क्या होती है, रुकावट पैदा होती है, तो जिससे जो सिग्नल होता है वो उतना ज़्यादा बढ़िया हमें नहीं मिल पाता। तो उसके लिए क्या किया जाता है, फिर ट्रांसफार्मर कपलिंग की जाती है। तो सबसे बढ़िया कपलिंग का यदि टाइप पूछा जाए तो वो क्या होती है, ट्रांसफार्मर कपलिंग होती है। ट्रांसफार्मर कपलिंग में एक ट्रांसफार्मर का यूज किया जाता है पहले के आउटपुट को दूसरे के इनपुट में प्रदान करने के लिए। उसके अलावा एक महत्वपूर्ण प्रश्न, तीनों में से सबसे महंगी कपलिंग पूछी गई है कई बार, तो ध्यान रखना है कि जो आपकी ट्रांसफार्मर कपलिंग होती है वो सबसे महंगी कपलिंग का टाइप है। अन्य सबसे सस्ती पूछी जाए तो डायरेक्ट है, क्योंकि कुछ खर्चा ही नहीं होना। और उसके बाद में आपकी आरसी कपलिंग, और सबसे महंगी कपलिंग का टाइप कौन सा होता है, आपका ट्रांसफार्मर कपलिंग होता है। अब बात करते हैं हम अगले टाइप के विषय में। आगे इनको बांटा जाता है फ्रीक्वेंसी के आधार पर। मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टार मार्क, ध्यान रखना है आपको, फ्रीक्वेंसी की एक रेंज है, उसी रेंज में ये अलग अलग इनको बांटा गया है। जैसे ऑडियो फ्रीक्वेंसी की अलग होगी, रेडियो फ्रीक्वेंसी की अलग होगी, इंटरमीडिएट की अलग होगी, या फिर VHF या UHF जो होती है वेरी हाई फ्रीक्वेंसी, अल्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी, उनकी अलग रेंज होती है। तो रेंज आपको जरूर ध्यान रखनी है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं ऑडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर, जिनको बोला जाता है AF एम्पलीफायर। तो ऑडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर क्या होते हैं, 20 हर्ट्ज से लेकर के 20 हर्ट्ज से लेकर के कहां तक यूज किए जाते हैं, 20 किलो हर्ट्ज तक। ठीक है, 20 हर्ट्ज से लेकर के 20 किलो हर्ट्ज या फिर 20,000 हर्ट्ज तक जो एम्पलीफायर यूज करते हैं हम, या फिर जो एम्पलीफायर 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी पर काम करते हैं, उनको क्या बोला जाता है, ऑडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर, या हिंदी में क्या बोला जाता है, श्रव्य आवृत्ति एम्पलीफायर। ठीक है, उसके बाद इस प्रकार के एम्पलीफायर यूज कहाँ होते हैं, तो माइक्रोफोन जो होता है आपका, उसमें जो एम्पलीफायर की रेंज होती है वो यही होती है, 20 हर्ट्ज से लेकर के 20 किलो हर्ट्ज तक। तो इम्पोर्टेंट इसमें क्या है, इसकी फ्रीक्वेंसी रेंज, कि ऑडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर का यूज कहां से कहां तक किया जाता है। उसके बाद बात करते हैं रेडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर। रेडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर वे एम्पलीफायर होते हैं जो 20 किलो हर्ट्ज से लेकर के 3 मेगा हर्ट्ज तक, ठीक है, 20 किलो हर्ट्ज से लेकर के 3 मेगा हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी पर काम करने वाले एम्पलीफायर को क्या बोला जाता है, रेडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर बोला जाता है। यूज कहाँ होते हैं, जो रेडियो स्टेशनों पर प्रसारण में किन एम्पलीफायर का यूज किया जाता है, वो एम्पलीफायर आपके कौन से होते हैं, रेडियो फ्रीक्वेंसी के एम्पलीफायर होते हैं। और इनकी रेंज क्या होती है रेडियो फ्रीक्वेंसी के एम्पलीफायर की, 20 किलो हर्ट्ज से लेकर के 3 मेगा हर्ट्ज तक। आपकी किताबों में मैंने देखा है कई में ये रेंज अलग हो सकती है, तो अलग उन पे ध्यान नहीं देना है आपको। एकदम ऑथेंटिक ऑफिशियल बुक है, उसकी रेंज में आपको बता रहा हूँ, 20 किलो हर्ट्ज से लेकर के 3 मेगा हर्ट्ज तक आपको यही ध्यान रखनी है और परीक्षा में यही करके आनी है, अन्यथा आपका प्रश्न जो है वो गलत होगा। तो दूसरा टाइप क्या होता है फ्रीक्वेंसी के आधार पर, रेडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर 20 किलो हर्ट्ज से 3 मेगा हर्ट्ज। अगला आपका टाइप है वीडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर। वीडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर आपके 4 मेगा हर्ट्ज से लेकर के, मेगा हर्ट्ज बोल रहा हूँ, 7 मेगा हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी रेंज पर काम करते हैं। तो वे एम्पलीफायर जिनकी कार्य करने का
जो फ्रीक्वेंसी रेंज होती है वो 4 मेगाहर्ट्ज से लेकर के 7 मेगाहर्ट्ज के बीच में होती है, उनको वीडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर बोला जाता है। टीवी के अंदर वीडियो सिग्नल, वीडियो पिक्चर को एम्पलीफाई करने में जिस एम्पलीफायर का यूज होता है उसको क्या बोला जाता है? वीडियो फ्रीक्वेंसी एम्पलीफायर। तो इसका यूज कहाँ किया जाता है? टीवी में पिक्चर या सिग्नल को प्रवर्धित करने के लिए। रेंज क्या होती है? 4 मेगाहर्ट्ज से लेकर के 7 मेगाहर्ट्ज। बात करते हैं अगले प्रकार की। अगला आपका होता है इंटरमीडिएट एम्पलीफायर। ये टाइप फ्रीक्वेंसी के आधार पर बता रहा हूं मैं, फ्रीक्वेंसी के आधार पर 4 टाइप हो गए इसके। तो अंतिम होता है जो इसको बोला जाता है इंटरमीडिएट एम्पलीफायर। तो इंटरमीडिएट एम्पलीफायर होती है, इनकी रेंज क्या होती है? 450 हर्ट्ज से लेकर के ये कहां तक काम करते हैं आपके? 470 किलो हर्ट्ज तक। ठीक है, तो 450 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी से लेकर के 470 किलो हर्ट्ज तक की फ्रीक्वेंसी पर काम करने वाले एम्पलीफायर को किस में रखा जाता है? इंटरमीडिएट एम्पलीफायर में। तो इस प्रकार से क्या किया जाता है? आपका जो है एम्पलीफायरों का क्या किया जाता है? वर्गीकरण किया जाता है। तो वर्गीकरण एक बार फिर रिपीट कर देता हूं। सबसे पहले हमने पढ़ा था कॉन्फ़िगरेशन के आधार पर कॉमन इमीटर, कॉमन कलेक्टर, कॉमन बेस। कॉमन बेस का यूज हम एम्पलीफायर के रूप में प्रायः नहीं करते। फिर मैंने आपको बताया था धारा प्रवर्धक। तो धारा एम्पलीफायर या करंट एम्पलीफायर के रूप में मैंने आपको बताया था कॉमन इमीटर और कॉमन कलेक्टर का। और वोल्टेज एम्पलीफायर के रूप में मैंने बताया आपको किसका? कॉमन बेस का। उसके बाद आउटपुट के आधार पर वोल्टेज एम्पलीफायर जो वोल्टेज का सिग्नल को एम्पलीफाई करे, करंट एम्पलीफायर जो करंट सिग्नल को एम्पलीफाई करे, पावर एम्पलीफायर जो पावर सिग्नल को एम्पलीफाई करे। फिर हमने पढ़े इनपुट के आधार पर। तो इनपुट के आधार पर लो सिग्नल, हाई सिग्नल। कपलिंग के आधार पर बता दिए मैंने आपको डायरेक्ट कपलिंग, ट्रांसफार्मर कपलिंग, आरसी कपलिंग। और अभी हमने पढ़े फ्रीक्वेंसी के आधार पर। तो इतनी चीजें आपको फिलहाल इसमें ध्यान रखनी है। आज के वीडियो में इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, नहीं आया हो तो डिसलाइक करें, ये आपकी चॉइस पे निर्भर करता है। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।